कभी ना कभी आपके साथ ऐसा हुआ होगा कि आप खाना खा रहे हो और अचानक आपको हिचकी आ गई। अब आप यहाँ पर सोचोगे कि ज़रूर कोई ना कोई मुझे याद कर रहा होगा, या तो मेरी फैमिली या तो मेरी एक्स। लेकिन बाबू, ऐसा नहीं है। तो फिर ये हिचकी क्यों आती है? ऐसे तो बहुत सारे कारण हैं, लेकिन जो नॉर्मल वे में सबसे ज़्यादा होने वाला कारण ये है कि जब भी आप खाना खाते हो तो हवा आपके मुंह से निकलने लगती है, और खाना जब आपके मुंह में जाता है वो इस हवा को बंद कर देता है। फिर आपकी बॉडी इसी हवा को खींचने की कोशिश करती है, जिसके चलते आपको हिचकी आती है। सो नेक्स्ट टाइम से अगर ये हिचकी तुमको आए तो ये मत सोचना कि वो तुम्हें याद कर रही होगी, क्योंकि अगर वो तुम्हें याद कर रही होती तो वो तुम्हारे साथ होती, तुम्हारे पास होती। थिंक योर सेल्फ, स्टे फिट, स्टे हेल्दी।